प्रेत का प्रेम। आवाजें हमेशा झील के पास वाले पुराने पीपल के पेड़ से आती थीं। आहिस्ता आहिस्ता फुसफुसाती हुई, जैसे किसी की अधूरी कहानी सुनाना चाहती हो। अनामिका अक्सर वहां आती थी, उसे वहां एक अजीब सा सुकून मिलता था। एक शाम जब सूरज ढल रहा था, उसने पहली बार उसे देखा। आरव। उसकी आंखों में एक गहराई थी, उसकी मुस्कान में एक रहस्य। धीरे धीरे अनामिका और आरव की मुलाकातें रोज होने लगीं। वो उससे अपने दिल की बातें करती, अपनी हंसी बांटती। पर उसने कभी महसूस नहीं किया कि आरव सिर्फ धुंधली शामों में ही क्यों आता है, या क्यों उसकी परछाई कभी पानी में नहीं दिखती। एक रात जब चांद पूरा था, आरव ने उसका हाथ थामा। उसकी उंगलियां बर्फ जैसी ठंडी थीं। अगर मुझसे सच्चा प्यार है तो कल आधी रात को आना, उसने कहा। उसकी आवाज हवा में घुलती चली गई। अगली रात अनामिका पीपल के पेड़ के नीचे पहुंची। चारों ओर घना कोहरा था। आरव पेड़ के नीचे खड़ा था, उसकी आंखें अब अजीब सी खाली लग रही थीं। मेरे पास आओ, उसने कहा। जैसे ही अनामिका ने कदम बढ़ाया, जमीन नर्म पड़ने लगी। उसकी टांगें मिट्टी में धंसने लगीं। हवा ठंडी हो गई, हर सांस भारी। आरव, उसने पुकारा, लेकिन उसकी आवाज गुम हो गई। आरव का चेहरा बदलने लगा, उसकी त्वचा स्याह हो गई, आंखें खोखली। पीपल की शाखाएं उसके चारों ओर लिपट गईं, जैसे वह पेड़ का ही हिस्सा हो। अनामिका भागना चाहती थी, लेकिन जमीन ने उसे जकड़ लिया। झील का पानी उसकी एड़ियों को छूने लगा, ठंडा और क्रूर। अगली सुबह झील के किनारे सन्नाटा था। सिर्फ पीपल का पेड़ रह गया, उसकी शाखाएं हवा में फुसफुसा रही थीं। और अगर ध्यान से सुनो तो अनामिका की आवाज सुनाई देती थी, मध्यम, अधूरी। आरव, आरव।